हेलो एंड नमस्ते, वेलकम फॉर आवर नेक्स्ट लेक्चर ऑन इलेक्ट्रोफोरेसिस विच इज़ वन ऑफ द पार्ट ऑफ द क्रोमेटोग्राफी इन विच देर इज़ एन माइग्रेशन ऑफ द आयन्स मीन्स देर इज़ एन एवरी थिंग एज वी नो बिकॉज वी आर स्टडी द क्रोमेटोग्राफी एंड इन द केस ऑफ क्रोमेटोग्राफी वी नो दैट देर इज़ अ सेपरेशन ऑफ द कम्पोनेंट्स बट इन द केस ऑफ इलेक्ट्रो इलेक्ट्रो मीन्स देर इज एन इलेक्ट्रॉन And fluorescence means what? There is a movement takes place, where electron movement takes place. So, how the electron movement takes place? It takes place on the basis of its charge, where we place the electrode. So, as we already know, electrode which is having a particular charge. There are the two different types of electrodes that we are using in this technique, which consist of a particular charge might be consist of a positive charge or might be consist of a negative charge. Okay, so what we are doing, as we know that they are carrying the charge. Who is carrying charge? The electrons or the ions which we want to be separate, they carries the charge. Cations carry the positive, while as the anion carries the negative, and on the basis of which we separate or to analyze the drug or analyze the component. So in this case we are separating that components when they are moving towards that electrodes. Okay, so let's start with that thing, how electrophoresis takes place. Generally in the case of electrophoresis, what we have to do, we just have to study about the basic principle. Actually, in the syllabus, they have given that what is electrophoresis, basic things about the electrophoresis, then study the techniques of electrophoresis like gel electrophoresis, paper electrophoresis and capillary electrophoresis and the application of the electrophoresis. So, in this week, at least till the gel electrophoresis we have to be cover, or we try to cover with the capillary electrophoresis. Okay. So, in the case of this, there is an objective. So, in the case of this objective, there is a study the basic concept of electrophoresis. How it takes place, the electrophoresis, how the movement of the ions takes place in the case of electrophoresis, that we have to be study. Then, to understand the theory of electrophoresis. So, in the case of theory, how there is a migration takes place, on who takes place, means exactly the procedure how this the takes place, that we have to be studied. And finally, we have to study the procedure of electrophoresis, how that electrophoresis takes place. Even if that whole things we have to be cover in today's lecture. Even the procedure of every types we have to be studied. In your syllabus we added only three types. Because there is a zone electrophoresis or different kinds of electrophoresis are there, but in your syllabus there is an include only 3 points, that is the paper, gel and capillary electrophoresis. So we stick to the particular points in your syllabus and we try to focus on the on those. Okay, so start with the basic concept of electrophoresis. So in the case of basic concept, where as we already discussed, in the practical terms, a positive electrode. So, electrode which is a positive, generally it acts as an anode. So, remember in your mind, there is a positive electrode, that is anode, and the negative electrode, that is cathode, are placed in a solution containing an ion. Practical terms, a positive electrode, that is anode, and the negative electrode, that is a cathode, are placed in a solution containing ions. हमने क्या किया है? इनको प्लेस किया है. सो अभी तक आपके माइंड में इतना रखो, दो इलेक्ट्रोड है, हमने दो इलेक्ट्रोड लिए, सॉल्यूशन में पुट अप कर लिए. अब वो सॉल्यूशन कैसे और इलेक्ट्रोड कैसे है? एक तो पॉजिटिव है, एक नेगेटिव है. जो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड है उसको हम एनोड बोल रहे हैं, जो नेगेटिव है उसको हम कैथोड बोल रहे हैं. और उसके बाद जैसे हमने उस सॉल्यूशन में पुट अप कर लिया, देन व्हाट वी गोइंग टू डू, देन वी अप्लाई द पोटेंशियल. ओके, सो सपोज
in the case of this one, there is a note diagram that is added into this one. So just remember that one, that in the case of this, wait for a second. So in the case of this one, pointer options, allow options. Okay, so in the case of this one, there is an no option is added. So still, in the case of this one, as I told to you, that generally two electrodes that we have set in the solutions. Okay, so the when we added two electrodes in a particular solution, then what are we going to do? We apply the potential across them. हम क्या करेंगे? दो इलेक्ट्रोड को हमने सॉल्यूशन में मिक्स कर लिया है और उसके ऊपर हम क्या करेंगे? वोल्टेज अप्लाई करेंगे अक्रॉस द इलेक्ट्रोड्स. इलेक्ट्रोड्स आर टू टाइप्स एज वी डिस्कस, पॉजिटिव नेगेटिव, मीन्स एनोड एंड कैथोड. ओके, सो द सोल्यूट आयंस ऑफ डिफरेंट चार्ज. वन थिंग इज देयर, वी एडेड द सोल्यूट्स, दैट बिकॉज व्हाट वी आर डूइंग, वी आर सेपरेटिंग द सोल्यूट्स. हम इसके अंदर क्या करने वाले हैं? सोल्यूट का सेपरेशन करने वाले हैं ऑन द बेसिस ऑफ इट्स चार्ज. सो वी ट्राई टू सेपरेट द सोल्यूट्स ऑन द बेसिस ऑफ इट्स चार्ज. So we are knowing that solutes having a particular charge. So what we going to do? So we are having a two electrodes, the positive electrode means the anode and the cathode. So what going to happen now? The electrode is positive. It attract the opposite charge towards them. So in the case of anode, it is a positive electrode. So it attract the negative charge, whereas cathode, which attracts a negative electrode, attract the positive. Okay, so as we apply the potential, then there is a formation of ions in the solutes. If you are able to see in this diagram, here is a solute we added. अब यहाँ पे एक electrode set किया है हमने और यहाँ पे एक electrode set किया है. Okay, so here is a positive charge anode. Here is a negative charge cathode. Okay, so here is a drug that we have added. अब हमने इसमें potential apply कर लिया. So here is a generation of the charge. यहाँ पे negative charge आ रहा है, यहाँ पे positive charge आ रहा है. अब क्या होने वाला है कि यहाँ पे जो था bulk में charges थे, positive negative एक साथ थे. Here is a combination of the positive and the negative charge at the center of the point in this diagram. But now what going to be happen? As there is a force of the attraction takes place. And why this is a force of attraction? Because there is a movement, not just force of attraction, there is a movement of the ions, because what going to be happen? There is a migration of the charge towards the electrode. So that positive electrodes attract the negative charge electrons, whereas the negative electrode attract the positively charged whatever the electrons are there. So that thing going to be happen in the case of this one. So this one is a simple explanation of the introductory part. Okay, so voltage applies across the electrode. So the solute ions of different charge, for example anion, that is negative, cation, that is positive, now they are the ions, I am saying about the ions, will move through the solution toward the electrode of opposite charge. वहाँ पे क्या होता है? आपके जो आयन्स है उनके ऊपर जो पर्टिकुलर चार्ज है वो उनके अपोजिट चार्ज के इलेक्ट्रोड की तरफ अट्रैक्ट होने लगते हैं और उनके ऊपर जाके स्टिक होने लगते हैं. सो दैट थिंग गोइंग टू बी हैपन इन द केस ऑफ इलेक्ट्रोफोरेसिस. सो दिस टेक्निक, दिस वन इज एन फर्स्ट सोफिस्टिकेटेड इलेक्ट्रोफोरेटिक अपराटस वाज डेवलप्ड बाय Tesselas in the year 1937. Okay, so he was awarded by the Nobel Prize in the year 1948 for his work in the protein electrophoresis, where he developed, it is an advanced technique like moving boundary electrophoresis, which later would become known as zone electrophoresis. Usko baad mein kya kya gaya hai? Zone electrophoresis, and used into the separate serum protein in solution.
हम उसमें क्या सेपरेट कर सकते थे, सीरम प्रोटीन इन सॉल्यूशन सेपरेट कर सकते थे। सो दिस वन इज द बेसिक इंट्रोडक्टरी पार्ट ऑफ इलेक्ट्रोफोरेसिस। नाउ मूव टूवर्ड द डेफिनेशन। अभी डेफिनेशन तो आपको पहले पता है, पहला वर्ड तो कॉमन ही आएगा, दैट इज अ सेपरेशन टेक्निक। अब सेपरेशन कितना हो रहा है, आयोनाइज्ड आयन मीन्स व्हाट, देर इज आयन इज जनरेटेड ऑन टू द सर्फेस ऑफ देम, सो देर इज एन आयोनाइज्ड कोलाइज्ड, सो हियर इज अ आयोनाइज्ड कोलाइडल साइज्ड मॉलिक्यूल्स। इसमें क्या होने वाला है, आयोनाइज्ड कोलाइडल साइज मॉलिक्यूल और अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ इलेक्ट्रिकली अप्लाइड फील्ड। सो आपके सिंपल लैंग्वेज में आपको बोलना है, देर इज एन सेपरेशन ऑफ द आयोनाइज्ड कोलाइडल, देर इज अ पर्टिकुलर साइज, यू कैन एक्सप्लेन दैट वन और नॉट, देर इज अ नो नीड, यू कैन जस्ट एक्सप्लेन दैट आयोनाइज पार्टिकल गेट सेपरेट पर्टिकुलर साइज ऑफ द आयन्स अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रिक और द वोल्टेज, देर इज अ सेपरेशन ऑफ द आयन्स टूवर्ड्स अपोजिटली चार्ज इलेक्ट्रोड, यू कैन एक्सप्लेन दैट पॉइंट ऑल्सो। आप अपोजिट इलेक्ट्रोड की तरफ भी इसका क्या होने वाला है, मूवमेंट होने लगा है, सो यू कैन एक्सप्लेन दैट वन। डेफिनेशन कैन बी रिटन बाई योर ओन लैंग्वेज, सिर्फ आपको एक्सप्लेन कुछ चीज़ें करनी है, जैसे कि आपका सेपरेशन हो रहा है और सेपरेशन हम किसका कर रहे हैं, आयन का कर रहे हैं, सो यू हैव टू मैंशन दिस सेपरेशन, मैंशन दिस आयनाइज्ड कोलाइज्ड साइड मॉलिक्यूल और द पर्टिकुलर साइज मॉलिक्यूल्स, और अप्लाई हम क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड कर रहे हैं या वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं, और यू कैन ऑल्सो एक्सप्लेन दैट देर इज अ पर्टिकुलर चार्ज ऑफ द आयन्स मूव टूवर्ड द अपोजिटली चार्ज इलेक्ट्रोड, तो उसके ऊपर ये मूवमेंट होने लगता है। सो दैट इज द पार्ट ऑफ द डेफिनेशन। ओके, नाउ वी हैव टू स्टडी अबाउट द प्रिंसिपल। ओके, सो इन द केस ऑफ प्रिंसिपल दैट कोलाइडल मॉलिक्यूल्स, वट एवर द कोलाइडल मॉलिक्यूल्स आर देयर, दैट कोलाइडल मॉलिक्यूल्स माइग्रेट डिपेंड्स अपॉन, अब उनका माइग्रेशन होना है, माइग्रेशन होना मीन्स वॉट, देर इज अ मूवमेंट टेक्स प्लेस। ओके, जैसे यहाँ पे क्या हो रहा है, निगेटिव मूव हो रहा है, यहाँ पे पॉजिटिव मूव हो रहा है, पहले तो यहाँ पे बल्क में थे, यहाँ पे बल्क में थे, लेकिन अब यह मूवमेंट होने लगे है। ओके, निगेटिव की तरफ पॉजिटिव मूव होने लगा है और पॉजिटिव की तरफ निगेटिव मूव होने लगा है, सो वही चीज़ वहाँ पे हो रही है, कोलाइडल मॉलिक्यूल माइग्रेट्स डिपेंड्स अपॉन द ई बाय एम चार्ज बाय मास रेशियो। ओके, ई मीन्स वाट, चार्ज ऑफ द आयन्स, एम मीन्स वाट, मास ऑफ द आयन्स। अब एग्जाम्पल है कि जिसका ज़्यादा मास है, एक जाड़ा वाला आदमी है और एक पतले वाला आदमी है, तो क्या होता है, फैटी पर्सन इट रिक्वायर एन एक्सेस एनर्जी टू मूव, सो इट मूव स्लोली, वही पतला आदमी है उसको थोड़ी सी एनर्जी कम लगेगी, तो क्या होने लगेगा, थोड़ा जल्दी से मूव होने लगेगा। सो मास इज वेरी इंपॉर्टेंट इन द केस ऑफ दिस इलेक्ट्रोफोरोसिस एज वेल एज द चार्ज, अगर वो चार्ज ही नहीं रहेगा तो अट्रैक्ट कैसे होगा, तो उसके वजह से चार्ज भी इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। सो देर इज अ माइग्रेशन डिपेंड्स अपॉन, देर इज अ पर्टिकुलर चार्ज एज वेल एज द पर्टिकुलर मास ऑफ द आयन्स। ओके, मॉलिक्यूल्स ऑफ सिमिलर चार्ज, मॉलिक्यूल्स ऑफ सिमिलर चार्ज हैव डिफरेंट ई बाय एम रेशियो। एक चीज क्या बोल रहे हैं हम कि मॉलिक्यूल्स ऑफ सिमिलर चार्ज, अब सिमिलर चार्ज के मॉलिक्यूल्स है आयन्स से, लेकिन डेफिनेटली क्या हो सकता है, हैव डिफरेंट ई बाई एम रेशियो, चेंज टू मास रेशियो मीन्स वॉट एवर द चार्ज आर देयर, चार्ज इज डिफरेंट, मास इज डिफरेंट, सो बिकॉज डिफरेंस इन देयर मॉलिकुलर वेट्स, सो वी हैविंग दैट डिफरेंट मॉलिकुलर वेट्स, आयन्स इन द सोल्यूशन सब्जेक्टेड टू द इलेक्ट्रिकल फील्ड। तो अब इसमें एक चीज तो हमने पता चल गई है कि देर इज एन माइग्रेशन ऑफ द चार्जेस, माइग्रेशन ऑफ द आयन्स ऑन द बेसिस ऑफ इट्स चार्ज एंड ऑन द बेसिस ऑफ इट्स मास, सो सिमिलर चार्ज कंटेनिंग मॉलिक्यूल्स मे हैव डिफरेंट मासेस और मे हैव डिफरेंट चार्जेस और देर इज एन चार्ज हैविंग अ डिफरेंट इन रेशियोज, सो बिकॉज ऑफ डिफरेंस इन देयर मॉलिक्यूलर वेट्स, आयन्स इन सोल्यूशन सब्जेक्टेड टू द इलेक्ट्रिकल फील्ड, so they might be are different in this migrations, so that different migration is because of this different e by m ratio, so electrophoresis applied to any mixture in which, ab aap electrophoresis kar rahe hai
प्रिंसिपली आपको वही चीजें बतानी है जो आपने डेफिनेशनली बताई है कि देर इज एन इलेक्ट्रोफोरेसिस अप्लाई मीन्स और करंट पे अप्लाइड टू एनी मिक्सचर इन विच कंपोनेंट कैरीज अ चार्ज. वहाँ पे कंपोनेंट मीन्स एनालाइट विच इज हैविंग अ पर्टिकुलर चार्ज हैविंग डिफरेंट मोबिलिटीज. मोबिलिटी मीन्स वॉट? देर इज अ मूवमेंट ऑफ द आयंस इन एन इलेक्ट्रिकल फील्ड. ओके, एक चीज़ याद रखना है कि ये हमें बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर करेगा रोल इसमें का. और वो रोल कौन सा फॉलो करते हैं? अभी तक हमने क्या बोला है कि यस देर इज अ माइग्रेशन ऑफ द चार्ज. माइग्रेशन किसके ऊपर डिपेंड है? यस देर इज अ माइग्रेशन डिपेंड्स ऑन द ई बाई एम रेशो. ठीक है, डिफरेंट मॉलिक्यूल का डिफरेंट ई बाई एम रेशो है. सो माइग्रेशन इज जनरली डिपेंड्स अपॉन, माइग्रेशन मे बी अफेक्टेड माई बी डिपेंड्स अपॉन द ई बाई एम रेशो. और जैसे हम उसमें पोटेंशियल अप्लाई करने वाले हैं टू द एनी मिक्सचर विच इज कंस्टिट्यूट ऑफ अ कंपोनेंट ऑफ अ पर्टिकुलर चार्ज. ठीक है, सो हैव डिफरेंट मोबिलिटीज. यस, जिसका ज़्यादा मास होगा वो जल्दी से मूव होने के बजाय थोड़ा स्लोली मूव होगा, जिसका कम मास है वो जल्दी से मूव होने लगेगा. सो लाइक दिस वन देर इज अ मूवमेंट टेक्स प्लेस, माइग्रेशन टेक्स प्लेस. सो हैव डिफरेंट मोबिलिटीज इन एन इलेक्ट्रिकल फील्ड. सो द मोबिलिटी ऑफ द पार्टिकल कैलकुलेटेड फ्रॉम स्टोक्स लॉ. हमें अगर इसको कैलकुलेट करना है तो हम किससे कैलकुलेट करेंगे? बाय द यूज ऑफ द स्टोक्स लॉ, कैलकुलेटेड फ्रॉम द स्टोक्स लॉ. सो व्हाट इज द स्टोक्स लॉ? सो इलेक्ट्रोफोरेटिक मोबिलिटी इज अ फैक्टर दैट डिटरमाइंस हाउ फास्ट आयंस और द सोल्यूट इन अ गिवन मीडियम मूव्स. कितने जल्दी वो मूव होने लगा है उसके फैक्टर भी हमें स्टडी करने हैं. वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हम नेक्स्ट लेक्चर में स्टडी करने वाले हैं. व्हाट आर द फैक्टर्स आर देयर. लेकिन अभी आपको और कंटिन्यू माइट बी इन द लेक्चर्स. सो इलेक्ट्रोफोरेटिक मोबिलिटी इज अ फैक्टर दैट डिटरमाइंस हाउ फास्ट आयंस और द सोल्यूट मूव इन अ मीडियम. और कितने स्पीड से एक पर्टिकुलर मीडियम में इसका मूव होता है. जनरली हैविंग दिस फॉर्मूला म्यूजिकल टू क्यू सिक्स, दिस वन इज अ पाई एन आर. सो वॉट इज द क्यू? क्यू इज नथिंग बट अ चार्ज ऑन द आयन. आयन के ऊपर कौन सा चार्ज है उसके ऊपर. एंड वॉट इज दिस? दिस वन इज विस्कोसिटी ऑफ द सोल्यूशन. सो फैक्टर्स वी हैव टू बी स्टडी. सिर्फ अभी हम क्या कर रहे हैं? इलेक्ट्रोफोरेटिक मोबिलिटी इन अ फैक्टर दैट डिटरमाइंस हाउ फास्ट आयन सोल्यूट मूव इन अ गिवन मीडियम. अब उसके ऊपर बहुत सारे फैक्टर्स भी इसके ऊपर हमें स्टडी करने हैं. अभी फार्मूला क्या है? म्यूजिकल टू क्यू डिवाइड बाई सिक्स पाई एन आर. Q is the charge, N is the viscosity, R is the radius of ions, how much distance they cover, that is the radius of ions, mu is the mobility of the ions. So we are studying about the total mobility. उन्होंने totally कितना उनका migration हुआ है, how much the movement takes place, that whole things we are studying in this point. So that is the mobility of the ions. So now there is an नेक्स्ट कॉन्सेप्ट इज द माइग्रेशन वेलोसिटी. वेलोसिटी मीन्स व्हाट? देयर इज अ स्पीड. कितने स्पीड से वो माइग्रेट होने लगे हैं? सो द वेलोसिटी एट विच मॉलिक्यूल्स मूव्स टुवर्ड द इलेक्ट्रोड. माइग्रेशन वेलोसिटी मीन्स व्हाट? माइग्रेशन मीन्स मूवमेंट होना, वेलोसिटी मीन्स पर्टिकुलर स्पीड के साथ होने वाले हैं. सो द वेलोसिटी एट विच मॉलिक्यूल्स मूव्स टुवर्ड्स द इलेक्ट्रोड कॉल्ड इज द माइग्रेशनल वेलोसिटी ऑफ द मॉलिक्यूल्स. हम उसको क्या बोलते हैं? माइग्रेशनल वेलोसिटी ऑफ द मॉलिक्यूल्स. एंड विच इज प्रोपोर्शनल टू द अप्लाइड इलेक्ट्रिक फील्ड. आप जितने ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करेंगे पोटेंशियल उतना ज़्यादा ही क्रिएट होगा, उतने ज़्यादा चार्ज क्रिएटेड होंगे और उतने ज़्यादा वेलोसिटी से वो मूव करने लगेंगे. ओके, सो वी इज इक्वल टू यू इंटू ई. सो वी इज नथिंग बट द माइग्रेशन ऑफ वेलोसिटी. यू इज द प्रोपोर्शनैलिटी कॉन्स्टेंट एंड ई इज द स्ट्रेंथ ऑफ अप्लाइड फील्ड. आप कितने स्ट्रेंथ से अप्लाइड फील्ड करने वाले हैं तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है. जितने ज़्यादा आप क्या करेंगे अप्लाइड फील्ड करेंगे उतना ज़्यादा क्या होगा? उनका जल्दी से सेपरेशन होगा. सो दैट थिंग्स इज नथिंग बट द माइग्रेशनल वेलोसिटी. एंड दिस माइग्रेशनल वेलोसिटी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द वेलोसिटी एंड मॉलिक्यूलर साइज ऑफ द मीडियम. इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल. जनरली ये वेलोसिटी से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है. ज़्यादा से ज़्यादा इसकी स्पीड खुद की नहीं होनी चाहिए. और सेकंड थिंग क्या होना चाहिए? उनका साइज बड़ा नहीं होना चाहिए. मींस दैट मॉलिक्यूलर साइज ऑफ द मीडियम. सो दैट थिंग्स मीडियम मॉलिक्यूलर साइज इज आल्सो इम्पोर्टेंट पॉइंट. उसके साथ ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है.
So that thing we have to remember. Okay. So that is about the basic principle. So in the case of theory, separation हो रहा है, किसका आयंस का हो रहा है और पर्टिकुलर चार्ज. ओके, सो आयंस ऑफ पर्टिकुलर कोलाइडल साइज मॉलिक्यूल्स का हो रहा है और उनको हमने सेपरेशन डेफिनेशन में स्टडी किया था ऑन द बेसिस ऑफ इस पर्टिकुलर चार्ज. प्रिंसिपली उनका एम ई बाई एम रेशो हम स्टडी करने वाले थे, उनके ऊपर उनका रेशो डिपेंड था, उनको हमने पोटेंशियल अप्लाई करने के बाद उनका सेपरेशन हुआ. और जनरली इट डिपेंड्स अपॉन द स्टोक्स लॉ, एन इज इक्वल टू क्यू, देन देयर इज एन सिग्मा पाई एन आर, आर मीन्स रेडियस, देन एन velocity and all things we have covered. So everything as well as the migration velocity v is equal to u, and that point we have to be remember. So everything that comes till now, that is the definition and principle. Now we are studying about the theory. So in the case of this theory, electrophoresis is based on the migration of charged particle. Electrophoresis kya hai? Electrophoresis is based on the migration of charge, because we know that electrophoresis कब तक कंप्लीट नहीं होगा, जब तक इनके ऊपर चार्ज ही नहीं क्रिएट होगी. बिकॉज जब उनके ऊपर चार्ज क्रिएट होगी तभी जाके वो इलेक्ट्रॉन की तरफ मूव करने लगेगा. सो इलेक्ट्रोफोरेसिस इज बेस्ड ऑन द माइग्रेशन ऑफ द चार्ज पार्टिकल. देन फॉर माइग्रेशन, अब उनके माइग्रेशन के लिए इन इलेक्ट्रिक फील्ड इट पजेस अ चार्ज इज एन एक्सेस. ओके, सो फॉर माइग्रेशन, अब इसमें कुछ पॉइंट दिए गए हैं, अभी डिपेंड है कि फॉर माइग्रेशन इन इलेक्ट्रिक फील्ड इट पजेस अ चार्ज इन इट्स एक्सेस और इट मस्ट बी पजेस अ चार्ज. सो डिफिशियंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन रिजल्ट इन इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज. अगर उनके ऊपर डिफिशियंसी हो गई, डिफिशियंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन रिजल्ट इन इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज अभी याद रखो, हमें बाद में उसको रेफरेंस में लेना है कि देयर इज एन इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज. ही इज व्हाट? Deficiency of electron result in electrostatic charge. Okay, so that components acquire a surface electric charge. वो जो component है, जो the solutes है, acquires a surface electric charge. उनके surface ऊपर particular electric charge when brought in contact with polar mediums. अब non-polar medium रहता है polar, means simple water. You can take the example of organic solvent like methanol, ethanol. But now what we are taking the simple polar example is the water. So what we do when we in contact with the polar medium or component acquire a surface electric charge, unke upar ek surface electric charge develop hoga when brought in contact with a polar medium. Jaise hum usko contact kiske sath kar rahe, polar medium, by ionization. Ionization means what? There is a carriage of the charge. Ionization or ions adsorption or ion dissolutions, everything we have to be study. हमें ईच और एवरी कंसेप्ट हमें इसमें स्टडी करने हैं. सो हियर इज व्हाट, जस्ट रिमेंबर नाउ, देर इज अ पोलर मीडियम बाय आयनाइजेशन. एक तो आयनाइजेशन हो सकता है उनका, और आयन एडसॉर्प्शन, आयन का एडसॉर्प्शन हो सकता है, और आयन डिजोल्यूशन, काज इज द आयन डिजोल्यूशन. सो दैट माइट बी केसेस ऑफ द थ्री डिफरेंट टाइप्स. सो द सर्फेस चार्ज ऑन आयन इन्फ्लुएंस डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द आयन्स इन द पोलर मीडियम. वट एवर द surface charge, that surface charge carries by the whatever the applied voltage or the electricity that we are applying. So surface charge on the ions influence the distribution of ions in polar medium. Because of the surface charge, wo kya hota hai ki unka separation hone lagta hai in the ions in the polar medium. So ions of opposite charge different charge ke, so ions of opposite charge is known as the counter ion, attracted towards the surface. Wo kya hote hai? Ions of opposite charge attracted towards the surface, and ions of like charge called as cations repelled away from surface. To kya hota hai ki particular charge jo hai, that is the surface charge hai. सरफेस के ऊपर कौन जा रहा है? अपोजिट चार्ज नोन एज काउंटर आयंस अट्रैक्टेड टुवर्ड्स सरफेस, और आयंस लाइक आयंस ऑफ लाइक चार्जेस आर कॉल्ड एज कैटायंस रिपेल्स अवे फ्रॉम द सरफेस. सो दिस टुगेदर विद अ मिक्सिंग टेंडेंसी, अब हम उसको क्या कर रहे हैं, दिस टुगेदर एक साथ है विद मिक्सिंग टेंडेंसी ऑफ थर्मल मोशंस
लीड टू फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रिक डबल लेयर। ये दोनों को हमने मिक्स कर लिया। मिक्स किसकी वजह से कर रहे? मिक्सिंग टेंडेंसी ऑफ थर्मल मोशन लीड टू फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रिक डबल लेयर। ये क्या करने वाले हैं? लीड टू फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रिक डबल लेयर, एंड दिस डबल लेयर मेड अप ऑफ अ चार्ज सरफेस। ये डबल लेयर क्या है? मेड अप ऑफ चार्ज सरफेस। सो हियर इज द जस्ट नाउ रिमेंबर दैट फ्रॉम दिस वन, आयंस ऑफ अपोजिट चार्ज इज नोन एज अ काउंटर आयन अट्रैक्टेड टुवर्ड्स सरफेस, सरफेस तरफ अट्रैक्ट हो गए। देन आयंस ऑफ लाइक चार्ज आर कॉल्ड एज द कोलाइडल वाट एवर द कैटायंस, ओके, सो रिपेल्ड अवे फ्रॉम द सरफेस। सो दिस टुगेदर विथ मिक्सिंग टेंडेंसी, हमने दोनों को एक साथ लिया, मिक्स टेंडेंसी ऑफ थर्मल मोशंस लीड टू फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रिक डबल लेयर, इनके वजह से एक इलेक्ट्रिक डबल लेयर फॉर्म हुई। सो एज वी नो दिस डबल लेयर मेड अप ऑफ चार्ज सरफेस, बिकॉज हियर इज वॉट चार्ज सरफेस भी आने वाले है और कैटायन वगैरह वो तो आने वाले हैं। सो इट न्यूट्रलाइज एक्सेस ऑफ काउंटर आयन, एक्सेस ऑफ काउंटर आयन्स को न्यूट्रलाइज, सरफेस आयन्स हम जो बोलते हैं, तो उसको क्या कर रहे हैं? काउंटर आयन। हमने अभी स्टडी किया था कि काउंटर आयन मीन्स व्हाट? अपोजिट चार्ज आयन्स ऑफ अपोजिट चार्ज नोन एज काउंटर आयन्स। सो यहाँ पे क्या हो रहा है? इट न्यूट्रलाइज द एक्सेस काउंटर आयन्स ओवर कैटायन्स एंड डिस्ट्रीब्यूटेड इन पोलर मीडियम्स। तो ये बैलेंसिंग करने का काम कर रहा है। इट न्यूट्रलाइज द एक्सेस काउंटर आयन्स ओवर कैटायन एंड डिस्ट्रीब्यूटेड इन द पोलर मीडियम, और उनका डिस्ट्रीब्यूशन का काम कर रहा है पोलर मीडियम। नाउ एप्लीकेशन ऑफ एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड, हम टेंजेंशियली एक डायरेक्शन के ऊपर इसके इसमें, अब अभी तक आपके पास क्या है कि अभी तक इन्होंने न्यूट्रलाइज कर लिया, डबल लेयर फॉर्म कर ली, सरफेस आयन्स फॉर्म कर रहे, काउंटर आयन फॉर्म हो रहे हैं, कैटायन्स फॉर्म हो रहे हैं, ओके, तो ये पूरे चीज़ इसमें फॉर्म हो गई है। अभी उनको न्यूट्रलाइज कर लिया, मीन्स कैटायन और एनायन का कॉम्बिनेशन सेम रखा है, काउंटर आयन्स और कैटायन डिस्ट्रीब्यूटेड इन द पोलर मीडियम्स, हमने उसका डिस्ट्रीब्यूशन कर लिया। नाउ व्हाट वी डू, एप्लीकेशन ऑफ एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड, हम इसके ऊपर क्या कर रहे हैं? एप्लीकेशन ऑफ एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड टेंजेंशियली अलोंग द चार्ज सरफेस, अलोंग द चार्ज सरफेस मीन्स एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड हमने अप्लाई कर लिए, फोर्स एग्जर्टेड ऑन बोथ पार्ट ऑफ इलेक्ट्रिक डबल लेयर, इलेक्ट्रिक डबल लेयर मेड बी ऑफ कैटायन्स मेड ऑफ द काउंटर आयन्स। सो हियर इज व्हाट, देयर इज अ डबल लेयर, सो एक्सर्टेड इट कॉजेस और सरफेस चार्ज फोर्स इज एक्सर्टेड ऑन द बोथ पार्ट ऑफ इलेक्ट्रिक डबल लेयर, सो द चार्ज सरफेस टेंड टू मूव इन अप्रोप्रिएट डायरेक्शंस, वाइल आयन्स इन मोबाइल पार्ट ऑफ डबल लेयर शो नेट माइग्रेशन इन अपोजिट कैरिंग सॉल्वेंट्स। सो चार्ज सरफेस टेंड टू मूव इन अप्रोप्रिएट डायरेक्शन, इसमें से चार्ज आयन रहेंगे तो ये तो मूव होने लगे हैं इन अप्रोप्रिएट डायरेक्शन, वाइल आयन्स इन मोबाइल पार्ट ऑफ डबल लेयर शोज नेट माइग्रेशन इन अपोजिट कैरिंग सॉल्वेंट। अब अपोजिट कैरिंग तो है पॉजिटिव, हमें पता है कि पर्टिकुलर चार्ज है, सो द मोशन ऑफ अपोजिट और अपोजिट फ्रैक्शनल फोर्स ऑफ विस्कोसिटी ऑफ फ्लूइड एंड एरिया ऑफ द सरफेस। ये अब इनका मोशन अफेक्ट कौन करेगा? सो व्हाट एवर द मोशंस आर देयर फ्रॉम विच देयर इज अ माइग्रेशन वेलोसिटी और माइग्रेशन इज देयर, दैट मोशन इज अपोजिट ऑफ फ्रैक्शनल फोर्सेस, सो दे आर द वेरियस फ्रैक्शनल फोर्सेज लाइक द वेलोसिटी ऑफ फ्लूइड, सॉरी इन द केस ऑफ नॉट वेलोसिटी इज एंड विस्कोसिटी, विस्कस नेचर होगा तो ऑब्वियसली उसकी स्पीड कम हो जाएगी, एंड एरिया ऑफ द सरफेस, ओके, दैट इज कॉल्ड द लिक्विड वेलोसिटी ग्रेडियंट, दीज आर जनरली अपोजेस, ओके, सो दिस वन इज द वाट एवर द बेसिक थिंग इन द केस ऑफ दिस थियरी। नाउ वी हैव टू स्टडी अबाउट द थ्री टाइप्स, दैट पर्टिकुलर आयनाइजेशन, एडसॉर्प्शन आयनाइजेशन, और आयन डिजोल्व, दैट पार्ट वी हैव टू बी स्टडी दिस, इन द केस ऑफ दिस वन वी हैव स्टडी आयनाइजेशन, आयन एडसॉर्प्शन एंड आयन डिजोल्यूशन, सो वी हैव टू बी स्टडी ऑन दिस। सो नेट चार्ज ऑन द सर्फेस ऑफ द मटेरियल, ये पूरा हो गया। अब हमने क्या किया है कि नेट चार्ज ऑन द सर्फेस ऑफ द मटेरियल इन कॉन्टैक्ट विथ पोलर, ओके, सो पोलर मीडियम हमें तो पता है, इज गवर्न बाय थ्री प्रोसेस। नेट चार्ज ऑन द सर्फेस ऑफ द मटेरियल इज कॉन्टैक्ट विद द पोलर मीडियम इज गवर्न बाय द थ्री प्रोसेस, दैट इज आयनाइजेशन, देन आयन एड्सॉर्प्शन एंड आयन डिजोल्यूशंस, ओके। सो
what is ionization? So ionization depends on the pH of the solution. We are taking the example, like example of amino acids and protein charge mainly through ionization of carbonyl and amino acid to give NH4 positive ions. Okay. So here is the depends upon the pH of the solutions. So at low pH, amino acids and protein molecule possess a positive charge, and at high pH they are carries the negative charge. So this pH dependent, we are requiring, we never require an very high pH or very low pH, we are require an neutralized pH. Okay, so this thing is very important, depends on the pH of the solutions we are separating. What we are separating, example humne liya amino acids or protein charge, or ionization hum kiska kar rahe hain, ionization of the carbonyl or amino acids to give NH4 as ions. Okay, so NH4COH, there is an ions, we are separating that carbonyl groups and we get the NH4 positive ions. So at low pH, amino acids and protein molecule possess positive charge. At high pH, they are carries the negative charge. So pH at which net charge due to ionization is zero is called as the isoionic point. pH at which net charge due to the ionization is zero is called as the isoionic point. And the pH at which electron mobility is zero is called as the isoelectric point. अब ये दोनों different point हो गए ionization में. pH at which net charge due to ionization, ionization के वजह से क्या हो रहा है, there is generation of net charge which is called as a due to ionization is zero, उसे बोलते हैं isoionic point. And the pH at which इलेक्ट्रॉन मोबिलिटी इज जीरो, उनकी मूवमेंट ही होने नहीं लगी, इज कॉल्ड एज द आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट. ठीक है, सो दैट इज अबाउट द आयोनाइजेशन. देन देर इज द नेक्स्ट पॉइंट इज द आयन एड्सॉर्प्शन, वेयर देर इज अ एड्सॉर्प्शन ऑफ द आयन्स टेक्स प्लेस. सो नेट सरफेस चार्ज, वट एवर द नेट सरफेस चार्ज कैन बी अक्वायर्ड, there is a surface charge can be acquired by inadequate adsorption, adsorb hone wale hai of the charge ion, unke surface pe adsorb hone lage, inadequate adsorption of the ion charge, and adsorption may be either positive or negative, might be kaun se bhi charge ka ho raha, adsorb means particular surface ki taraf attract hone lage. So net surface charge can be acquired by inadequate, improper bol sakte hum usko, adsorption of particular charge ions. So ion adsorption may be either positive or negative. Surface in contact with aqueous media, surface in contact with aqueous media are negative charge. Okay, so because cation are more, as we all know, surface is in contact with aqueous media carries negative charge because there is a cation anions, contrions, some jo bolte to mostly are positive one, they are. Okay, so they are negative one, the contrion and the cations are the positive one. So because cations are more hydrated than the anions, so surface in contact with the aqueous media are negative charge, and because cations are more hydrated than the anions, because they are carries the positive charge, so higher greater tendency to residue in bulk aqueous media, so have a greater tendency residue to residue in the bulk aqueous media. So low hydrated smaller or more polarized anion have greater tendency to specifically adsorbed. Low hydrated smaller or the more polarized anions have greater tendency to specifically adsorb. So that is an ion adsorption. One thing, aapke isme theory ka syllabus mein part nahi diya gaya hai. We are taking means wahan pe sirf basic bola gaya, electrophoresis means what, we are taking all points combined together because we must know, we must don't know about what kind of question that may ask in your examination. We added that one. And ion dissolution, this cause due to unequal distribution, this cause due to the unequal, ab ye to pure factors hai, unequal distribution means this cause is due to unequal distribution of oppositely charged ions of which molecule is of, is made up of, or made up kiski taraf se to bane hai uske upar charge create hone wala hai.
लेकिन अगर उनका इनप्रॉपर चार्ज होगा तो डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉपरली नहीं हो पाएगा. सो दैट इज आयन डिसोल्यूशन इज अनदर वन वेयर देर इज एन अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अपोजिटली चार्ज आयन टेक्स प्लेस. सो वी मस्ट नो दैट पॉइंट. ओके सो नाउ वट इज द प्रोसीजर फॉर इलेक्ट्रोफोरेसिस दैट वी हैव टू बी स्टडी. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर टेकिंग द पर्टिकुलर ड्रग दैट वी हैव टू बी सेपरेटेड एट एंड वी एडेड अ पर्टिकुलर सोल्यूशंस. सो हियर इज एन agar formation takes place. So whatever the agar is there, if you are able to see in this flask, we added the we take the drugs and we take the solution, we added into this one and we form the agar, and that agar we have to be melt. So hum uske upar melt kar rahe. Here is what, if you are able to see in this diagram, we put something and we are going to melt. After melting, that lead to formation of colorless solution. Ab iske upar turbid solution bhi hoga, colorless bhi ho, colorless hum usko karna hai. एवरीथिंग वी डिस्कस इन द केस ऑफ जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस. अभी सिर्फ एग्जाम्पल की तरफ है कि प्रोसीजर कैसे कर रहे हैं हम. ठीक है, अब यहाँ पे हमने क्या किया है, वी टेक दैट ड्रग्स, वी एडेड फॉर्मेशन ऑफ एन जेल, देन जेल को हम हीट कर रहे हैं, देन लिक्विड फॉर्मेशन किया और उसको हम इसमें अंदर क्या कर रहे हैं, ये अगर आप ड्रॉप देख रहे हैं तो इसके अंदर इसको पोर कर रहे हैं. ठीक है, आफ्टर पोरिंग लीड टू फॉर्मेशन ऑफ सॉलिडिफिकेशन. हम इसको क्या कर रहे हैं, उसको कन्वर्जन करने लगे. वी ट्राई टू कन्वर्ट इट इन टू सॉलिडिफिकेशन. हम उसको थोड़ी देर के लिए साइड में रख देंगे. साइड में रखने की वजह से क्या हो जाएगा, इट लीड टू फॉर्मेशन ऑफ सॉलिड्स. सो सॉलिडिफिकेशन ऑफ द जेल टेक्स प्लेस. आफ्टर द सॉलिडिफिकेशन ऑफ जेल वी पुट अप दिस वन. लेंस पुट अप करने के लिए लेंस क्रिएट करना है उसके अंदर. सो क्रिएशन ऑफ लेंस टेक्स प्लेस. ओके, अगर मीन्स वॉट, देर इज अ मीडियम टेक्स प्लेस दैट वी हैव एडेड. पोलर मीडियम हमने क्रिएट किया है और उसके ऊपर हम लेंस कर रहे हैं. जैसे खेती के ऊपर पानी जाने के लिए कैसे हम लेंस करते हैं, थोड़ा थोड़ा सा सा गड्ढे करते हैं और उसमें से पानी मूवमेंट होने लगता है, वैसे हमने इसमें क्या किया है, लेंस क्रिएट किए हैं. ठीक है, सो देर इज अ फॉर्मेशन ऑफ द लेंस. ओके, देन वी ट्राई टू प्रिपेयर अ सैंपल. हम इसमें क्या करने लगे हैं, देर इज अ प्रिपरेशन ऑफ सैंपल्स. सो वी प्रिपेयर द सैंपल, वी टेक द माइक्रोपेपेट फ्रॉम दैट वन, वी टेक द सैम्पल्स एंड वी अप्लाई दैट सैम्पल्स एंड टू दैट मीडियम. ओके, और उसके बाद अभी आपने अगार का मीडियम तैयार किया और उसके अंदर हमने बफर सोल्यूशन किया. वी एड द बफर सोल्यूशन एडेड टू द टैंक. हम एक टैंक क्रिएट करेंगे और उस टैंक के अंदर क्या करेंगे, हम बफर सोल्यूशन ऐड करने वाले हैं. ओके, सो वो जो बफर सॉल्यूशन हम इसके अंदर, अगर आपने देख रहे हैं तो यहाँ पे एक बफर सॉल्यूशन है और यहाँ पे एक बफर सॉल्यूशन का टैंक है, और यहाँ पे अगर नेगेटिव होगा तो यहाँ पे पॉजिटिव होगा. ठीक है, तो यहाँ पे पॉजिटिव मीन्स हियर इज एन एनोड, यहाँ पे नेगेटिव मीन्स हियर इज एन कैथोड. इलेक्ट्रोड्स, आई एम सेइंग इलेक्ट्रोड, तो उसके ऊपर माइग्रेशन. और यहाँ पे हमने चार्ज पर्टिकुलर आयंस पुटअप कर लिए है. सॉल्यूट्स जिसके हम स्टडी करने वाले हैं उसको हमने इसके अंदर पुटअप कर लिया है. सो दिस इंश्योर दैट इलेक्ट्रिक करंट गोज थ्रू द होल टैंक. अब यहाँ पे हमने क्या किया है, एक कनेक्टेड किया है इसको इलेक्ट्रिसिटी के साथ. इट कनेक्टेड, एक पॉइंट और एक पॉइंट, इसको हम इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट करके. इन शॉर्ट दैट इलेक्ट्रिक करंट गोज थ्रू द होल टैंक एंड दैट मेंटेन दैट आयंस कैन मूव इन द सोल्यूशन. उसकी वजह से क्या होने वाला है, बिकॉज ऑफ दैट वन देर इज एन माइग्रेशन ऑफ द चार्ज आयंस. चार्ज आयन का क्या होने लगता है, माइग्रेशन होने लगता है. ओके, सो अभी हमने प्रीवियसली हमने आयंस प्रोड्यूस किए थे, आयंस को सॉरी प्रीवियसली हमने सैंपल प्रिपेयर किया था, एंड इफ यू एबल टू सी देयर इज अ माइक्रो पिपेट, और इसकी वजह से हमने इसके अंदर स्मॉल स्मॉल साइज के, हम क्या कर रहे हैं इसके अंदर, वी एडेड द सैंपल्स इनटू दिस वन. सैंपल लोडेड इनटू द वेल्स. ये जो वेल्स है अगर की मीडियम की, यहाँ पे हमने बफर ऐड किए वाले हैं इलेक्ट्रोड के अंदर, और उसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, सैंपल ऐड कर रहे हैं. ओके, सैंपल लोड इनटू द वेल्स. और अगर आपने ये डायग्राम देखी है तो अब हमने इसको क्या किया है, इलेक्ट्रिसिटी अटैच कर ली है. वी एडेड द इलेक्ट्रिसिटी टू दिस वन, सो वी अप्लाई द पोटेंशियल. ये वर्क कैसा कर रहा है वही मैं बता रहा हूँ. ओके, हाउ इट वर्क्स, द इलेक्ट्रिक करंट अप्लाई टू द चेंबर. हम इसके ऊपर क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक चेंबर और इलेक्ट्रिक करंट इज अप्लाइड. सो एंड द सेफ्टी कवर इज पुट ओवर द टॉप एंड द करंट इज स्विच ऑन. अब जैसे हमने इसको पूरा कनेक्ट कर लिया, असेंबली सेट कर लिए और उसको क्या कर लिया, कवर अप कर लिया ऊपर से, देन
द सेफ्टी कवर इज पुट अप, हमने उसके ऊपर कर लिया, अप्लाई पोटेंशियल होने लगा है, द डाई विल माइग्रेट थ्रू द जेल टूवर्ड द पॉजिटिव इलेक्ट्रोड एज विद द डीएनए. ओके, सो दिस डाई विल माइग्रेट थ्रू द जेल टूवर्ड द पॉजिटिव इलेक्ट्रोड एज वेल एज द डीएनए. सो डिपेंडिंग ऑन हाउ मच वोल्टेज इज अप्लाइड एंड हाउ वार्म द जेल इज एंड द साइज एंड शेप ऑफ द मॉलिक्यूल, कुछ चीजें हमने बोली कि डिपेंड्स ऑन द हाउ मच वोल्टेज वी आर अप्लाइंग. सेकेंड थिंग, हाउ वार्म द जेल इज, आपने जो जेल ली है वो कितनी वार्म है. एंड द थर्ड थिंग, एंड द साइज एंड शेप ऑफ द मॉलिक्यूल्स, आपका मॉलिक्यूल की साइज और शेप विल डिपेंड्स ऑन हाउ फास्ट द आयन मूव थ्रू द जेल, वो कितने जल्दी मूव होने लगेगा. सो द स्मॉलर फ्रैगमेंट्स विल मूव इजियर, जो जल्दी से, अभी पहले हमने डिस्कस किया था कि जो मोटे और जो पतले लोग हैं, मोटे लोग क्या होंगे, टाइम लेंगे सेपरेट और रन करने के लिए, दौड़ने के लिए, लेकिन वही पतला सा है वो क्या करेगा, थोड़ा ज़्यादा जल्दी से रन करेगा. सो स्मॉलर फ्रैगमेंट्स विल मोर इजीली, सो दे विल क्लोजर टू द पॉजिटिव इलेक्ट्रोड्स. सो वंस डाय हैज़ मूव्ड थ्रू द जेल टू द बफर, द इलेक्ट्रिक करंट इज स्विच ऑफ एंड जेल इज रिमूव्ड फ्रॉम द ट्रेड. क्या होने वाला है, वंस द डाय हैज मूव्ड थ्रू द जेल, अगर हमने यहाँ पे अप्लाई की है और यहाँ तक आप सब यहाँ पे आप देख रहे हैं ब्लैक बैक स्पॉट, हमने यहाँ पे अप्लाई की, यहाँ तक उसको रन होने देंगे. सो वंस डाय हैज मूव्ड थ्रू द जेल टू द बफर, द इलेक्ट्रिक करंट इज स्विच ऑफ एंड जेल इज रिमूव्ड फ्रॉम द ट्रेड. हम ट्रे से क्या करेंगे, जेल को रिमूव करेंगे. अब रिमूव करने के बाद क्या करेंगे, देन वी आर विजुलाइज दैट वन, कि कौन सा है, हमने अगर हमारे पास अननोन सैंपल है, अब उसका हम स्टडी करने वाले हैं, तो हम इसकी स्टडी भी कर सकते हैं. हम यहाँ पे जेल यूज़ कर रहे हैं, माइट बी वी आर यूजिंग द पेपर्स, माइट बी देर इज एन इलेक्ट्रोफोरेसिस, ओके, सो वी कैन यूज द कैपिलरीज, ओके, सो एनीथिंग दैट वी कैन यूज. सो नाउ हमने इस प्रोसीजर में क्या किया है, देर इज एन वी आर टेक द एगरस जेल, जेल को लिया, उसको सॉलिडिफाइड था तो उसको लिक्विड में कन्वर्जन किया, अप्लाई किया, ओके, जेल तैयार कर लिया, उसके अंदर हमने क्या किया कि एक पर्टिकुलर लेंस तैयार कर लिए, लेंस करने के बाद उसको सेट कर लिया, सैंपल प्रिपेयर कर लिया, सैंपल इसमें स्पॉटिंग कर ली, और उसी वक्त हमने उसके अंदर बफर भी ऐड कर लिया सॉल्यूशन का. बाद में वो जो जेल है उसको मूवमेंट करने लगे, तो जेल की मूवमेंट कब तक होगी, एक कॉर्नर से लेकर दूसरे कॉर्नर तक जाने तक, जैसे वो उस कॉर्नर तक पहुँचेगा तो हम उसमें से वो जो जेल है अगर जेल उसको रिमूव कर लेंगे, बाहर निकाल लेंगे, ओके. सो इसका से कि इलेक्ट्रोफोरेसिस हो गई है प्रोसेस, आप उसको विजुलाइज करना है हमें. सो आफ्टर द इलेक्ट्रोफोरेसिस इज कंप्लीटेड, द मॉलिक्यूल इन द जेल कैन बी स्टेन टू मेक देम विजिबल. अगर हम उसमें से मॉलिक्यूल आइडेंटिफाई करना है तो हम क्या करेंगे, दिस मॉलिक्यूल्स इन द जेल कैन बी स्टेन टू मेक देम विजिबल. हम उसको पर्टिकुलर पर स्टेन करके हम उसको विजिबल कर सकते हैं, ठीक है. इथिडियम ब्रोमाइड सिल्वर और कैसमियम ब्लू डाई मे बी यूज फॉर दिस प्रोसेस. हम इसमें से कौन सा भी यूज करके हम क्या कर सकते हैं, उसको विजिबल कर सकते हैं. इफ द एनालाइट मॉलिक्यूल फ्लोरोसेंस अंडर द अल्ट्रावायलेट लाइट, अ फोटोग्राफ कैन बी टेकन ऑफ द जेल अंडर अल्ट्रावायलेट कंडीशन. अब यूवी चेंबर हमारे रहता है, अल्ट्रावायलेट लाइट प्रोड्यूस करते हैं, तो उसके अंदर हम इसको इस जेल को पुटअप कर लेते हैं, और उसके बाद स्विच ऑन करते लाइट को, जैसे लाइट करेगा तो फ्लोरोसेंस करेगा, और फ्लोरोसेंस होने की वजह से वो कलर प्रोड्यूस करेगा, और वो जो एनालाइट है वो हमें पता चलेगा. कब पता चलेगा, हम उसका फोटोग्राफ ले लेंगे और उससे ऊपर हम आइडेंटिफाई कर पाएंगे. द मॉलिक्यूल्स टू बी सेपरेट कंटेन रेडियो एक्टिव एडेड फॉर विजिबिलिटी. हम उसको आइडेंटिफाई करने के लिए अनदर टेक्निक इज देयर, टू बी सेपरेट कंटेन रेडियो एक्टिविटी. उसके ऊपर अगर रेडियो एक्टिविटी रहेगी एडेड फॉर विजिबिलिटी, ऑटो रेडियोग्राम कैन बी रिकॉर्डेड ऑफ द जेल. वो क्या करेगा, उसका रिकॉर्ड करेगा. सो बाय दिस वेरियस टेक्निक वी कैन डन द विजुअलाइजेशंस, हम देख सकते हैं. सो दिस ऑल पार्ट्स आर देयर बाय विच वी डन द इलेक्ट्रोफोरेसिस. ओके, सो आई थिंक I added less light but explain it more. So I hope
you are getting what is electrophoresis, what is the basic thing in the case of electrophoresis. Okay, so I must say thank you to you for our first lecture of electrophoresis part, and wish you a very happy learning, and stay safe. Thank you so much for your patience listening.